तो चलिए दोस्तों, आप सभी के लिए एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो आज की इस नई वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ Realme 8 Pro, जो कि काफ़ी एक अच्छा 5G डिवाइस है, जो कि काफ़ी बेहतरीन मॉडल है। Realme के जो ब्रांड्स होते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं। तो इसका एक नया फ़ोन इंडिया में आ चुका है और इसकी जो मार्केट प्राइस है 20,000 के और 22,000 के बीच में होती रहती है। तो आप सब लोग ऑफ कोर्स बाई कर सकते हो। तो चलिए आज इस कमाल की वीडियो में इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग करेंगे, देखेंगे इन दी बॉक्स क्या क्या हमें देखने को मिलता है और इसकी क्या प्लस पॉइंट है, क्या माइनस पॉइंट है, इसमें क्या चीज़ें ख़राब दी गई हैं, क्या इसमें का परफॉर्मेंस कैसा है, उसके भी बारे में हम सब लोग डिटेल्स में जानकारी लेने वाले हैं। तो आप सभी से प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा। तो हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुशवाहा आप सभी का अपने चैनल SK टेक रिव्यू में स्वागत करता हूँ। अगर जो आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, अगर जो आप सभी को फ़ोन में काफ़ी इंटरेस्ट है और जो आप सभी लोग फ़ोन के बारे में बहुत सारा नॉलेज लेना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बिल को ऑल पे क्लिक कर सकते हैं, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेके आऊँ तो उसको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए आज इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है फाइनली बॉक्स, जो कि आप सब लोग देख सकते हैं। ऊपर लिखा हुआ है 8 Pro और नीचे Realme की ब्रांडिंग की गई है। इधर भी देख सकते हैं आप सब Realme 8 Pro लिखा हुआ है। पीछे आप सब लोग देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इसके हाईलाइट फीचर्स दिए गए हैं और इधर भी आप सब लोग देख सकते हैं Realme 8 Pro इधर भी लिखा हुआ है। इधर आते हैं बैक साइड में, तो ऊपर आप सबको Realme 8 Pro का देखने को मिल जाता है लोगो। इधर मेन जो आप सभी का इसमें क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जो कि 108 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है। इसमें आप सबको 50 वाट का सुपर चार्जर मिल जाता है, जो कि फास्ट चार्जर है। इसमें आप सभी को सुपर सिंपल लाइट इसमें आप सबको देखने को मिल जाती है। इसमें जो डिस्प्ले इसका है 60.3 सेंटीमीटर की, यानी कि 6.4 सुपर एमुलेड फुल स्क्रीन डिस्प्ले आप सबको देखने को मिल जाती है। स्नैपड्रैगन 720G का प्रोसेसर देखने को मिल जाती है। 4500 mAh की बैटरी भी देखने को मिल जाती है, जो कि आप सब लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे हाईलाइट फीचर्स दिए गए हैं। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इन दी बॉक्स हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो लेट्स ओपन दी बॉक्स। बॉक्स को हमने ओपन कर लिया है। इधर आते हैं तो इधर कुछ ऐसे है, तो इसे बाहर निकालते हैं और इधर आप सबको देखने को मिल जाता है ये कुछ है। इसमें आप सबको कुछ डॉक्यूमेंट्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे है, और एक केस देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। केस की बात करें तो केस काफ़ी अच्छा हमें देखने को लगा। काफ़ी स्मूथ वाला इन्होंने केस दिया है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। इसको रखते हैं साइड में। इधर आते हैं फ़ोन के ऊपर। तो चलिए फ़ोन को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये फाइनली हमारा फ़ोन रहा। इसमें आप सबको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। और जो इसका मेन कैमरा है अल्ट्रा कैमरा, जो कि आप सबको 108 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। टोटल जो कैमरा है वो काफ़ी अच्छा है। इधर आप सब लोग देख सकते हैं, यहाँ पे डेयर करके इधर इन्होंने कुछ ऐसा लिखा है। यहाँ पे Realme की ब्रांडिंग की गई है, जो कि आप सब लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे आप सब लोग एक मैं माइनस पॉइंट दूंगा इस फ़ोन में, कि यहाँ पे जो ये लिख के आता है ये काफ़ी अच्छा नहीं लगता है। और इसकी जो फिनिशिंग है बैक साइड बैक पैनल की काफ़ी अच्छी है और ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट सेंसर आप सबको देखने को मिल जाता है, जो कि आप सब लोग देख सकते हैं। यहाँ पे डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर इन्होंने दिया है और काफ़ी एक अच्छी बात है। इधर आप सब लोग देख सकते हैं, इधर लॉक का बटन यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे वॉल्यूम का बटन दिया है अप एंड डाउन। और इधर आते हैं तो इधर एक स्पीकर, यहाँ पे एक माइक का ऑप्शन इन्होंने दिया है। इधर आते हैं तो इधर आप सबको सिम लगाने के लिए इन्होंने एक दिया है ऑप्शन, पोर्ट है यहाँ पे सिम लगाने वाला। पीछे बैक साइड की बात करते हैं तो पीछे 3.5 mm का जैक, यहाँ पे ड्यूअल माइक्रोफोन इन्होंने दिया है, चार्जिंग पोर्ट दिया है, जो कि USB Type-C है। और यहाँ पे एक स्पीकर का ऑप्शन है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। ये रहा फ़ोन। चलिए फ़ोन को रखते हैं साइड में, बाद में इसके बारे में चर्चा करते हैं। अब आते हैं बॉक्स में, तो हमारे यहाँ पे 50 वाट का ये जो फास्ट चार्जर इन्होंने इसमें दिया है, जो कि काफ़ी एक अच्छी बात है। इधर आते हैं तो आप सबको यहाँ पे एक Type-C इन्होंने केबल दिया है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। यही सारी चीज़ें बॉक्स में हमें देखने को मिल जाती हैं। चलिए अब आते हैं फ़ोन के ऊपर। तो फ़ोन आप सभी का जो है यहाँ पे आप सबको सबसे पहले केस में रख लेता हूँ। केस में रखने के बाद आप सभी को मैं दिखला देता हूँ। तो चलिए इसे पहले लगा लेते हैं। काफ़ी अच्छा बैक कवर भी इन्होंने दिया है और लग चुका है। यहाँ पे आप सबको फ्रंट में एक आप सबको कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी एक अच्छी बात है। डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है। 6.4 इंचेस की डिस्प्ले पूरी आती है, जो कि देखने में काफ़ी औसम लग रहा है।
और फ़ोन काफ़ी मेरे हिसाब से अच्छा है। अगर आप लोग बाई करना चाहो तो बाई कर सकते हो। मार्केट में आप सभी का इसका जो प्राइस है 20 से 21 हज़ार के आसपास आ जाता है। तो आप लोग ऑफ कोर्स इस फ़ोन को बाई कर सकते हो। अगली नेक्स्ट वीडियो में इसकी कैमरा टेस्ट आप सबको मैं दिखा दूंगा, इसके कैमरास कैसे हैं। तो आई होप आज की वीडियो आप सबको पसंद है। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में मैंने आप सबको बताया और दिखाया भी कि Realme 8 Pro के इन दी बॉक्स क्या क्या हमें देखने को मिलता है। जो इसकी कैमरा है वो अब जो मेन कैमरा है वो इसमें आप सबको अल्ट्रा वाइड कैमरा आप सबको देखने को मिल जाता है, जो कि मेन कैमरा 108 मेगापिक्सल का आता है। और इसकी जो चार्जर है वो 50 वाट का फास्ट चार्जर आता है, जो कि काफ़ी एक अच्छी बात है और ये हमें काफ़ी अच्छा लगा। इसके जो ऊपर जो इस फ़ोन के ऊपर जो लिख के आता है वो काफ़ी मुझे ख़राब लगा। और मैं फाइनली अपना ओपिनियन बताऊं तो ये फ़ोन काफ़ी वन ऑफ द बेस्ट फ़ोन हो सकता है। अगर जो आप सभी के बजट में आता है तो आप सभी लोग ऑफकोर्स बाई कर सकते हो। बाई लिंक आप सबको डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ से आप सब लोग जाके इस फ़ोन को बाई कर सकते हो। अगर जो आप सभी लोग हमसे बात भी करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम ID का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप सब लोग आके मुझसे इसके बारे में जानकारी ले सकते हो। आने वाली नेक्स्ट वीडियो में आप सबको इसका जो कैमरा टेस्ट है, कैमरा रिव्यू भी दूंगा कि इसका कैमरा आप सबको कैसा दे रहा है, इसकी कैमरे क्वालिटी कैसी है। तो चलिए मिलते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में। तो आई होप आज की वीडियो आप सबको पसंद है। वीडियो पसंद है प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर जो आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी हम कोई वीडियो लेकर आप सभी के लिए तो आप सभी को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।